Dismantle of front wheel and brake shoe. List of tools required: DE spanner 12 and 14 mm, रिंग स्पैनर 12 एंड 14 mm, फिलिप्स हेड स्क्रूड्राइवर। सबसे पहले ब्रेक केबल को फ्रंट व्हील से अलग करें। अब राइट साइड का सस्पेंशन कवर खोलें। सस्पेंशन कवर पेंटेड एरिया होता है तो इसको हमेशा ट्रे में ऊपर की तरफ रखें जिससे कि हम इसको स्क्रैच से बचा सकें। राइट साइड का सस्पेंशन कवर खोलें। अब फ्रंट व्हील एक्सल खोलें। फ्रंट व्हील एक्सल खोलने के लिए हम 12 mm रिंग स्पैनर और 14 mm DE स्पैनर का यूज़ करेंगे। फ्रंट व्हील खोलते समय ध्यान रखें कि आपको रिंग स्पैनर को एंटी क्लॉकवाइज घुमाना है। फ्रंट व्हील को गाड़ी से अलग करने से पहले आप गाड़ी के नीचे जैक या स्टूल का सपोर्ट दें। इसके बाद आप एक्सल निकाल लें। अब आप फ्रंट व्हील को गाड़ी से अलग कर लें। व्हील में से अब जॉल्डर प्लेट को निकालें और अब ब्रेक शू को जॉल्डर प्लेट से अलग कर दें। थैंक यू।